मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता किसी को खो देने से। किसी के लिए कितना भी अच्छा कर ले, कोई कदर नहीं करता। अरे वो तो लड़का है, कुछ भी कर सकता है। लड़का है, लड़का रोता थोड़ी है। लड़का है वो तो सुपरमैन है। अरे लड़का है, उसकी सारी जिम्मेदारियां हैं। लड़का है डज नॉट मीन वो इंसान नहीं है। उसे भी तो समझो, उसकी भी तो फीलिंग्स को समझो। जो इंसान आपके लिए रोता है ना, उसे कभी मत छोड़ना, क्योंकि बड़े नसीब वालों को ही ऐसा प्यार मिलता है। ओए, देखो क्या लगता है मैं ऑनलाइन रहकर किसी और से बात करता हूँ? नहीं रे पागल, मैं तो बस ये देखना चाहता हूँ कि तू कितनी देर बाद मुझे मैसेज करे। कि चलो मान लिया कि डॉलर हो तुम, फूटी कोड़ी है हम, और पूछती है कि मेरा फोन क्यों नहीं उठाते। अबे आशिक हैं, गुलाम थोड़ी हैं हम। मौसम बदल गया, जमाने बदल गए, लम्हों में लोग बरसों पुराने बदल गए। दिन भर रहे जो मेरी मोहब्बत की छाँव में, वो लोग धूप ढलते ही ठिकाने बदल गए। कल जिनके लफ्ज लफ्ज में चाहत थी, प्यार था, लो आज उन लबों के तराने बदल गए। তুই জিজ্ঞেস করতি না কেন তুই সবার থেকে আলাদা? আজ বলছি, যাকে কেউ কাঁদাতে পারেনি তাকেও কাঁদিয়েছিস তুই। ये लाइन मेरी जान के लिए, कभी तुम नाराज हुए तो मैं झुक जाऊंगा, कभी मैं नाराज हुआ तो तुम गले लगा लेना। बोल दो ना। मैं रोता हूँ वो हंसा देता है, मैं रोता हूँ वो हंसा देता है, मैं रूठता हूँ वो मना लेता है। न जाने किस मिट्टी का बना है ये पिता, जो हर दर्द अपने सीने में छुपा के पूरे परिवार के सामने। मेरी हर सांस में तू ही है। अच्छा? जिंदगी भी तू ही है। सच्ची? जिंदा भी तेरी वजह से ही हूँ। अगर तू बात नहीं करेगा तो हालत तो खराब होगी ना। किसी की बेटी के साथ मत खेलना, बहन तेरी भी जवान है, और किसी के बेटे को भी मत रुलाना, भाई तेरा भी मुस्कुराता कमाल है। इतनी रोशनी क्यों है मोहल्ले में, वो नजर आई है क्या? इतनी रोशनी क्यों है मोहल्ले में, वो नजर आई है क्या? और तुम इतना खुश क्यों हो रही हो, मेरे मरने की खबर आई है क्या?